हेलो डियर फ्रेंड, मैं लगाने जा रही हूँ पर्पल हार्ट, जिसमें कि मैंने लिया है स्मॉल प्लांटर और स्मॉल पर्पल हार्ट प्लांट और मिट्टी और जैविक खाद का यूज़ किया है मैंने। जैविक खाद प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा रहता है और बहुत ज़्यादा उपयोगी रहता है, इसलिए मैं ज़्यादातर जैविक खाद का यूज़ करती हूँ, जो कि मेरे पास बहुत अच्छी मात्रा में अवेलेबल रहता है। आप देख ही सकते हो मेरे प्लांट। और ये जो मैं लगाने जा रही हूँ ये है रेन लिली। यह रेनी सीजन में बहुत अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग देता है। इसको फिर एक साल जैसे लगा लिया अपन ने तो फिर बार बार लगाना नहीं पड़ता है, अपने आप वो फ्लावरिंग देता है और खिल जाता है।